ये देखिए, और अक्खे मसाले भी इसके अंदर डाल दिया हूँ दोस्तों। और मसाला मैंने इस तरह मिक्सर में ग्राइंडिंग करके रख लिया है, तो मेरा सब्जी रेडी है। और इसको प्याज, तो दोस्तों अभी मैं चिकन डालने के लिए जा रहा हूँ दोस्तों, देखिए। और इसको एक साथ में डाल देते हैं पूरा चिकन, और इसको कुछ टाइम के लिए छोड़ देते हैं। और मैंने पका के इसको थोड़ा ढक के रख देता हूँ दोस्तों। इतना अच्छे से बना है दोस्तों, और मैं अभी खाने के लिए जा रहा हूँ इसको।